दोस्तों आज मैं आप सबको बताना चाहता हूँ कि ये बोट असली में सीओसी की है। देखिए मैंने यहाँ पे क्लिक किया है, ये बोट लिखा है और उसमें ब्रोकन लिखा है। अब हम इन्फो में जाएंगे, फिर उसमें लिखा है मिस्टीरियस बोट, वेयर डिड दिस बोट कम फ्रॉम। अभी ये बोल रहा है कि ये बोट कहाँ से आई है, आप ढूंढिए, फाइंड आउट। तो अभी मैं तो फाइंड आउट पे क्लिक नहीं कर रहा, लेकिन आपके बेस में जो अगर ये बोट हो तो आप ज़रूर फाइंड आउट कीजिए। उसके पर वीडियो है, यूट्यूब में डायरेक्ट वेबसाइट खुलेगी आपकी और वो आपको वीडियो दिखाएंगे कि ये बोट कहाँ से आई है। तो आप ज़रूर देखना ये मिस्टीरियस बोट का अब फाइंड आउट। तो मैं नहीं कर रहा अभी, लेकिन ये देखिए ये मेरा बेस है, ये देखिए ये मेरा बेस है और ये रियल में मिस्टीरियस बोट आई है, ये देख सकते हैं आप। देखो मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, फिर इन्फो में जा रहा हूँ, ये वापस दिखा रही है। आप ध्यान से देखिए इस बोट को, ये देखो, देख सकते हैं कि ये बोट है मिस्टीरियस बोट। देखो ये मेरा बेस है, मैं इधर भी क्लिक कर सकता हूँ और ये देखिए इधर ये बोट है, ये रियल में एक बोट है। आप फाइंड आउट कीजिए अब जल्दी, ये मिस्टीरियस बोट है, जल्दी आप फाइंड आउट कीजिए और जानिए कि ये कहाँ से आई है। मैं भी देखता हूँ, और सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू गाइस, थैंक्स फॉर वॉचिंग।